यो हो, अरे कहाँ गया वो कौआ, कहाँ गया वो कौआ? आज वो मेरे हाथ से बचेगा नहीं। अरे आज वो फिर से मेरे टॉयज को उठा कर ले गया और उसको फिर से कहीं पर फेंक दिया होगा। अरे यार वो कौआ, एक सेकंड एक सेकंड, ये क्या चीज है? अरे यार ये चीज तो कहीं देखी देखी से लग रहा है। कहीं कहीं वो कौआ यहीं पर तो मेरा टॉयज, ओ नो, जिसका डर था वही हुआ। वो कौआ सारा टॉयज को मेरा यहाँ पर फेंक कर चला गया। अरे यार ये तो गड्ढा बहुत ज्यादा गहरा है दोस्तों, इसमें हम लोग अपने टॉयज को कैसे निकालेंगे? और वो कौआ अगर मुझे एक बार दिख जाना तो मैं उसे कच्चा चबा जाऊंगा। उसने मेरा जीना हराम कर रखा है। मेरे सारे टॉयज को उठाकर वो कहीं नली में फेंक देता है, कभी कभी गड्ढे में फेंक देता है, और आज तो उसने हद ही कर दिया। आज मेरे सारे टॉयज को उठाकर उसने कुआं में फेंक दिया भाई। अब मुझे इसको कैसे भी कर निकालना पड़ेगा, लेकिन हमें कुछ सोचना पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि ये कुआं बहुत ही ज्यादा गहरा है। और लेकिन इसमें पानी नहीं है, ये बहुत अच्छी बात है। अगर ये पानी होता तो इसमें डूब जाता। तो मुझे भाई कुछ देखना पड़ेगा। चलो हम लोग इस पैर से देख, अरे अरे एक सेकंड एक सेकंड, ये क्या चीज है? अरे ये क्या चीज है? अरे हाँ, ये तो फिशिंग रॉड है। वाह, क्या इससे बात बन सकता है? देखना पड़ेगा दोस्तों इसमें क्या। अरे हाँ, इससे बात बन सकता है। ये देखो इस साइड इसमें लकड़ी भी लगा हुआ है। ओके चलो हम लोग इसको फिशिंग रॉड जैसे यूज करेंगे, और जितने भी टॉयस है उन सबको हम लोग बाहर निकालेंगे करके। तो सबसे पहले हम लोग इस गड्ढे से निकालने वाले हैं अपने इस ऑटो वाले रिक्शा को। चलो ठीक है, हम लोग दोस्तों इसको मिलकर निकालेंगे। आप और हम मिलकर इसको ही निकाल सकते हैं, और मैं अकेले इसको नहीं निकाल सकता, तो आपको इसमें मेरे मदद करना पड़ेगा। अब देखो सबसे पहले हम लोग इसको फंसाते हैं। सबसे पहले फंस जाओ फंस जाओ। ओके तो ये फंस चुका है, बहुत अच्छे। हम लोग ऐसे ही उसको ऊपर लाएंगे। चलो चलो चलो, तो तुम धीरे धीरे ऊपर आ जाओ, गिरना मत बस, नहीं तो नीचे जाओगे तो तुम्हारा चक्कर टूट जाएगा। ओके चलो हम लोग इसको रख देते हैं यहाँ पर। वो हमारा ऑटो रिक्शा बाहर आ गया है यहाँ से। अब हम लोग अपने दूसरे वाले गाड़ी को निकालते हैं। चलो अब हम लोग इसको निकालते हैं, और ये भी नीचे चला गया है। चलो अब हम लोग इसको भी निकाल लेते हैं, और इसमें भी अपना फिशिंग रॉड को अच्छे से फंसाना पड़ेगा। और कहीं फिशिंग रॉड थोड़ा सा फंसा रहेगा और जैसे थोड़ा ऊपर आ जाएगा और उसके बाद गिर जाएगा तो टूट जाएगा वो। ठीक है, इससे अच्छा हम लोगों को आराम से निकालना पड़ेगा। अरे तुम धीरे धीरे ऊपर आओ, धीरे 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 धीरे। ठीक है चलो इसको अब हम लोग यहाँ पर रख देते हैं। ये देख सकते हो, इसको हम लोगों ने यहाँ पर रख दिया। बहुत अच्छे काम कर रहे हो आप लोग, और मैं भी कर रहा हूँ क्योंकि मैं भी नहीं कर रहा हूँ। अब हम लोगों को ऐसे, अरे एक सेकंड, लेकिन ये फिशिंग रॉड तो इस गाड़ी में फंस गया है भाई, इसको हम लोगों को निकालना पड़ेगा। ओके चलो हम लोगों ने इस फिशिंग रॉड को गाड़ी से निकाल लिए हैं। अब हम लोग देखते हैं अपने थर्ड वाले गाड़ी को। तो थर्ड में किसका नंबर आ रहा है? ओके तो ये रहा वो ट्रक जिसका नंबर अभी आ चुका है, और हम लोग अब इसको ऊपर लाएंगे। ठीक है चलो चलो ऊपर आ जाओ। और ऐसे करके हम लोगों ने निकाल चुके हैं पूरी तीन गाड़ी को इस गड्ढे से। ओके तो ये देख सकते हो हमारा 3 गाड़ी गड्ढे से बाहर आ चुका है। अब हम लोग निकालने वाले हैं किसी दूसरे गाड़ी को। चलो चलते हैं और देखते हैं इस बार किसका नंबर आ रहा है। अरे बाप रे, ये तो पिंक वाला एलिफेंट है। चलो कोई बात नहीं, हम लोग इसको भी निकाल लेते हैं बेचारे को। ये बहुत अच्छा है यार, ये एकदम शरीफ टाइप सा है, एकदम अच्छा सा है। चलो इसको भी हम लोग बाहर निकाल लेते हैं, और निकाल के हम लोग इसको यहाँ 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 रख देते हैं इसको। ये देख सकते हो, इसको यहाँ किनारे में डाल देते हैं। और अब हम लोग निकालेंगे, किसको निकालेंगे यार? ओ ये तो एलिफेंट है। अरे ये तो इसका भाई है पिंक वाले हाथी का। चलो कोई बात नहीं दोस्तों, हम लोग इसके भाई को भी यहाँ पर निकाल लिए। इसको भी आप इसके बहन के पास रख देते हैं। ये देख सकते हो, ये दोनों अच्छे हैं भाई, बेचारे लोग बहुत अच्छे हैं। ओके अब हम लोग इस वाले एलिफेंट को निकालेंगे, लेकिन मुझे तो इसका एक हाथ ही नहीं दिख रहा है। कहीं वो कौवा इसका हाथ तो नहीं ले गया भाई? ओ नो, ये तो बहुत बुरा हुआ बेचारे के साथ। इसको अब हम लोग ऐसे कर करके इसको हम लोग इसको यहाँ यहाँ रख देते हैं। ओके बहुत अच्छे। अब हम लोग, चलो किसका नंबर है, चलो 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 देखते हैं। और लास्ट में कौन बाहर आ रहा है? अरे वाह, वो क्या चीज़ है? हाँ ये शायद मुझे जीप लग रहा है। अरे हाँ ये तो जीप ही है। चलो इसको भी अब हम लोग बाहर ला ही लेते हैं दोस्तों, और इसको रख देते हैं हम लोग यहाँ पर। ओके तो यहाँ पर और कोई गाड़ी तो नहीं है, हम लोग इसको अच्छे से देख लेते हैं। अरे फिशिंग रॉड तो नीचे गिर गया। ओ नो सीट यार। चलो कोई बात नहीं, लेकिन हमारे सारे गाड़ी तो बाहर आ चुके हैं। देखते हैं ये कौन सा गाड़ी है। हाँ ये रहा जीप। ओ ये देख सकते हो, वाह बहुत अच्छे। चलो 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 तुम यहाँ पर खड़े हो जाओ। ओके अब देखते हैं ये क्या चीज़ है। अरे हाँ ये तो एलिफेंट है, लेकिन इसका हाथ यहाँ पर देखो दोस्तों, ये दूसरा हाथ को इसको कौए ने ले गया। अरे बाप रे। चलो कोई बात नहीं, अब हम लोग इसको देख लेते हैं ये क्या चीज़ है। अरे हाँ ये तो अपना ऑटो वाला रिक्शा है। ओके ये तो चल रहा है, वो बहुत अच्छा ऑटो रिक्शा, तुम यहाँ पर सर्वाइव कर लिए। वो अब देखते हैं ये क्या चीज़ है। अरे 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 अरे, इसको भी उठा कर देखते हैं। वाह ये तो बहुत अच्छी गाड़ी है। ओके चलो इसको हम लोग यहाँ पर रख देते हैं। ओके चलो तुम भी यहाँ पर खड़े हो जाओ। और ये क्या चीज़ है? अरे ये बाप रे, ये तो अपना ट्रक है।
ओके दोस्तों, हम लोग इसको भी यहाँ पर रख देते हैं। अब देखते हैं, ये देख सकते हो ये हमारे दोनों हाथी यहाँ पर है। तो सबसे पहले हम लोग अपने इस वाले हाथी को भी यहाँ पर खड़ा कर देते हैं और उस वाले हाथी को भी जस्ट इसके बगल में खड़ा कर देते हैं। ये देख सकते हो, वाह बहुत अच्छे। तो ये देखो हमारे दोनों हाथी अभी पीछे में खड़े हो चुके हैं और हमारे पास अब हो चुके हैं इतने सारे गाड़ी। ये देखो ये देखो ये देखो, अरे बाप रे बाप रे, हमने इतने सारे गाड़ी को इस गड्ढे से निकाले हैं। ये देख सकती है दोस्तों, वाह। तो आप लोग लाइक कर देना दोस्तों, और जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए वो सब्सक्राइब करो जल्दी जल्दी। ओके, अब गड्ढे में कोई भी गाड़ी नहीं है और हमारा गाड़ी सभी गाड़ी के बाहर